हेलो गाइस, मिलिए मेरे प्यारे प्यारे बगीच से। ये है मेरे प्यारे से 3 पैरेट्स। इसमें एक पेयर है और ये एक इनका बच्चा है। ये बहुत ही सुंदर हैं और ये जोड़ा बहुत ही रोमांटिक है। अभी इसके पहले वाले बच्चे थोड़े से बड़े होते हैं तो ये फिर से अंडे देने लग जाती है। मैं आपको दिखाती हूँ इनके अंडे भी। ये देखें, इन्होंने 5 अंडे दिए हुए हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर सा ये जोड़ा है, बिल्कुल वाइट कलर का। कैसा लगा आपको ये पेयर? पर इनका मैंने खाना भी रख दिया हुआ है। अभी ये मुझसे बहुत डर रहे हैं। ये देखिए, ये इनका खाना है। वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय।